रेगिस्तान में एक तोता अकेला रहता है। तेज धूप और रेत इतनी गर्म है कि जानवर चल भी नहीं पा रहे हैं। प्यास से सब बेहाल है। तोता सबकी मदद करना चाहता है। वो दूर शहर जाता है, वहां से ठंडा पानी, फल और बर्फ लेकर आता है। रेगिस्तान के बीच एक छोटी सी शरबत की दुकान खोलता है। एक एक करके ऊंट, लोमड़ी, हिरन सब शरबत पीने लगते हैं। सब खुशी से नाचने लगे। रेगिस्तान में फिर से जिंदगी लौट आती है। लेकिन तोता दुकान के कोने में चुपचाप बैठा रहता है, क्योंकि अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया।